झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप, तुरंत और लंबी राहत, बिना सुस्ती राहत, हर किस्म की खांसी के लिए बदलती जिंदगी का हेल्थ एक्सपर्ट। इसकी कीमत 95 रुपये है। ये 7/2024 तक चलेगा। अगर जो 18 साल से बड़ा है वो दिन में 2 बार ले, सुबह 10 ml, शाम को 10 ml ले। अगर ज़्यादा खांसी आ रही है तो दिन में 3 बार ले, सुबह 2 बार शाम को। तो इसमें 16 तत्व मिलाकर बनाया गया है। 16 आयुर्वेदिक तत्व, तुलसी, हरिद्रा, सुंठी, लवंग, बनास्फा, हनी, तो ये सब मिला के बनाया गया है। इसको आप मेडिकल पर से आसानी से ले सकते हो या फिर आयुर्वेदिक की दुकान पर से ले सकते हो।